Guys, so today we're gonna get ready, and so I just woke up, as you guys can see. My hair's messy, and yeah, so let's go take a shower and head on upstairs and have a nice Sunday breakfast and everything. So yeah, let's go. Alright guys, now that we're ready, well, we'll fix the hair, otherwise let's just go upstairs. Now that we're done, we're going to the shower and everything. Let's just fix our bed because I heard that leads to better productivity. Yeah, so let's get doing. Let's get going. This dude woke up. What's up, bro? Huh? What's up? What's up? Alright guys, the first guy I met when I came upstairs, well, I met him. He came downstairs. You guys saw him, Yusuf. Isa's over here. What's up, bro? Hi. How was your sleep? Good. You good? Alright, did you guys eat breakfast? Yeah. Yeah? Okay, I'm gonna just eat some muffin and milk, alright? Okay. Alright guys, so I got a text from my friend, and he said if you want to play soccer, so let's go ahead and do that. Now, we don't have any nets for soccer. We just use like these objects for soccer, or maybe even trees. It's a difficult story, so like when we get to the park, I'll let you guys know. Barca! Visca Barca! Visca Barca! Red card, it has to be a penalty in the Yeah, talk that talk, Islan. Yeah, Islan knows. Islan knows. Come on, Tanish. You're too far. Come on, Tanish. right here. Okay guys, so I'm trying to get to my room, but hey, Zara, कैसी है, हैं? कैसी है? चल उसको जाने दे. अब हम जाते हैं नीचे. Alright guys, let's just put this on. अच्छा, मैं अभी शावर से निकला और ये गन देखा मैंने. यार ये क्या करते हैं यार, ये वाइब्स, बेबी वाइब्स, टट्टी साफ वाले करना यार, क्या करते हैं यार. अब मुझे नहीं पता किसको ब्लेम करना है, लेकिन मुझे लगता है ईसा कुत्ते ने किया उसने. ईसा, तुमने क्या किया, गन दिया? मैंने नहीं. ईसा को बुला के लेकर आओ. Isa, भैया calling you. भैया calling. यार क्या कर रहे हो, बंद करो, स्टॉप इट. ईसा इधर आओ. क्या आपने किया, गन दिया? नहीं किया होगा, झूठ ना बोलो. देख हंस रहे हो. क्यों हंस रहे हो, हैं? नहीं किया. जाओ यार यहाँ से. नहीं किया. हर वक्त गन करते हो तुम लोग. नहीं किया मैंने. यार मेरा कमरा है तो आप लोग निकल जाओ यहाँ से यार, कुछ हेल्प ही नहीं करते हैं यार. चलो अब साफ तो कर दिया है, लेकिन मेरे पॉकेट में ना क्या कहते हैं, ये चीज़ आया. ये मेरी बहन की है, जो छोटी मैंने आपको अभी दिखाया था. तो ना हम क्यों नहीं पहनते, चल पहनते हैं. अच्छा यार, अब हम ना इसको ट्राई ऑन करते हैं. फंस रहा है यार. चल, कैसा लग रहा है? अस्सलाम वालेकुम मामा. वालेकुम सलाम बेटा. क्या बना रही हैं? चिकन बोनलेस हंडी. चिकन बोनलेस हंडी. चल. अच्छा मामा, ये तो प्याज मुझे लग रहा है फ्राई हो गया. ठीक है बेटा. ये क्या डाला है? इसमें मैंने ये अदरक लहसुन डाला है थोड़ा सा. अच्छा. और अब इसमें बोनलेस चिकन डाल रही हूँ. ठीक है. ठीक है. चल आराम से मामा, आराम से.
चलो ये थोड़ा सा चिकन जो है वो एंग्री हो गया है ना, अच्छा चल बस इसको भून। ठीक ठीक। मामा मेरा ये चिकन बोनलेस हंडी। अभी हम नमाज़ पढ़ते हैं, देखते हैं क्या करना है हमने, तो लेट्स गो। अच्छा मामा अब हम बोल रही हैं पाया डालना है बाहर, तो ये डाल देते हैं। ये फ्रीज़र ओपन कर लेते हैं, तो इधर हम डाल देते हैं चलो, बिकॉज अभी कोई नहीं खा रहा पाए, तो यू नो better than wasting, you can store it in the freezer, which is good. अच्छा ये किसी ने बर्गर लिया लेकिन पता नहीं कैसा खाया है, जानवर की तरह खाया है, लेकिन चल हम भी ले लेते चल। अच्छा माँ ये तो अच्छा लग रहा है अभी तो। बस अब मैंने इसमें थोड़े मसाले डाले, चल, दही ठीक है। डाली है और हरी मिर्चों के साथ इसको भून, चल ठीक है ना। कितना टाइम में डन होएगा मामा? अभी मेरा ख्याल है 25 मिनट्स में चल, डन हो ठीक जाएगा है। इंशाल्लाह। मैं टमाटर डाल के इसको ढक के रख दूँगी, ठीक है। ओके अब हम आपको मिलते हैं खाने के वक्त। नहीं है, रुकवाने तो रुकवा सकते हैं। जब बेइज्जती ओए कितना बड़ा जहाज होता है भाई, और ये चीज हवा में उड़ती, बहुत प्यारे हैं यार। मैं लगता है ईटो बेच दिए जहाज में रिक्वायरमेंट्स का एक इंशाल्लाह वन डे। अच्छा अब हमने चावल और चिकन हंडी ले लिया, तो अब हम खाते हैं। और ये जो रेड चीज़ है नहीं है, जो लाल चीज़ है, ये ना केचप है यार, मुझे बहुत अच्छा लगता है। अब मुझे बुली ना करना यार, या कुछ मुझे बुरा ना कॉल करना, लेकिन यार मुझे बहुत अच्छा लगता है चावल के साथ। अब मैं इधर व्लॉग को एंड करना चाह रहा हूँ, तो अभी मैं सोऊंगा, तो आपको भी गुड नाइट और मुझे भी गुड नाइट। दुआ में याद करना, आपको भी मैं करूँगा। थैंक यू, हाफ़िज़।